तुम प्रार्थना करते हो लेकिन सोचते हो कि क्या मैं सुन रहा हूं? तुम बोलते हो लेकिन मेरी आवाज सुनने के लिए तड़पते हो। सुनो, मैं तुम्हारे हर शब्द, हर आह, हर दिल की पुकार को सुनता हूं, भले ही तुम्हें इसका एहसास ना हो। मैं उन सभी के निकट हूं जो मुझे सच्चे मन से पुकारते हैं। मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूं। लेकिन यदि तुम मेरी आवाज सुनना चाहते हो तो अपने चारों ओर के शोर को शांत करो, शांत रहो और जानो कि मैं ही परमेश्वर हूं। केवल शब्दों से नहीं बल्कि पूरे हृदय से मुझे खोजो। सिर्फ सुने जाने के लिए मत प्रार्थना करो, मेरे साथ रहने के लिए प्रार्थना करो। व्यर्थ दोहराव से मत आओ बल्कि विश्वास के साथ आओ। धर्मी की प्रार्थना बहुत सामर्थी होती है और जब तुम मेरी इच्छा के अनुसार मांगते हो तो वह पूरी होगी। मैं अपने वचन के द्वारा बोलता हूं, उस पर मनन करो और तुम मेरी आवाज पहचानोगे। मैं अपने आत्मा के द्वारा बोलता हूं, आज्ञाकारिता में चलो और मैं तुम्हारा मार्गदर्शन करूंगा। मैं शांति के द्वारा बोलता हूं, मुझ पर भरोसा करो और मैं तुम्हारा मार्ग सीधा कर दूंगा। प्रार्थना करना मत छोड़ो, मैं हमेशा सुनता हूं, भले ही तुम्हें लगे कि मैं चुप हूं। मेरे निकट आओ और मैं तुम्हारे निकट आऊंगा। अपना हृदय खोलो और तुम मेरी आवाज सुनोगे।